हेलो दोस्तों, मैं हूँ विशाल और मैं आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि दोस्तों अगर आप अपने डायलॉग से कोई से बात कर रहे हो, मतलब अपने कॉल मोबाइल से किसी से बात कर रहे हो या किसी का फ़ोन आ रहा है या आप लगा रहे हो, तो वहाँ पर क्या हो रहा है कि आप जिससे बात कर रहे हो और डबल आवाज़ आ रही है इधर से भी और उधर से भी। तो इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स आउट करें एंड कैसे सॉल्व करें, तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि डबल आवाज़ की प्रॉब्लम को कैसे फिक्स आउट करें एंड कैसे सॉल्व करें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे यूट्यूब चैनल में नए हो तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर देना। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करना है। सबसे पहले अपना अपने मोबाइल सेटिंग में चले जाना है। मोबाइल सेटिंग में जाना है दोस्तों, यहाँ पर ऐप्स में जाना है, अपने मोबाइल के ऐप्स में। ऐप्स में जाने के बाद में यहाँ पर ऐप्स मैनेजमेंट का या ऐप्स मेन्यू का ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों मोबाइल में जितनी भी एप्लीकेशन यहाँ पर ओपन हो जाएगी। ओपन होने के बाद में दोस्तों यहाँ पर फ़ोन का ऑप्शन आ रहा होगा, अपने जो कॉल करते हैं अपन उस फ़ोन का ऑप्शन आ रहा होगा, यहाँ पर देख लेना है। एंड आपको नहीं मिलता है तो यहाँ पर सर्च बार में सर्च करना है अपन को फ़ोन, और फ़ोन सर्च करने के बाद दोस्तों इस पर क्लिक करते हैं। फ़ोन आ चुका है और यहाँ से फोर स्टॉप कर लेना है सिंपली दोस्तों। आपको फोर स्टॉप करने के बाद में दोस्तों यहाँ पर स्टोरेज यूज में जाना है और यहाँ पर क्लियर कैच कर लेना है। और यहाँ से क्लियर डाटा भी कर सकते हो आप, अगर क्लियर डाटा करना चाहो तो। यहाँ से क्लियर डाटा करोगे तो इसका मतलब जब भी कोई आपका इफेक्ट नहीं आएगा, मतलब कोई भी नंबर सेफ रहेंगे और कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। अगर आप कर भी लेते हो तो, अगर करना चाहो तो कर सकते हो। और इसी के साथ आप यहाँ से बैक होने के बाद में दोस्तों आपकी प्रॉब्लम फिक्स आउट हो जाएगी एंड सॉल्व हो जाएगी। जो आपको डबल आवाज़ आने की प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो जाएगी। और इसी के साथ आप अपने मोबाइल के पावर बटन प्रेस को करना है प्रेस, और यहाँ से रिस्टार्ट या पावर ऑफ कर लेना है। इतना करने के बाद दोस्तों आपका मोबाइल में इंटरनेट डाटा चालू हो जाएगा और टावर भी आ जाएंगे। फिर आपको एक बार कॉल करके देखना है या फिर कोई का कॉल आने का इंतज़ार करना है। उसमें आपको चेक करना है कि आपकी डबल आवाज़ आ रही है या सही हो चुकी है। तो उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो समाप्त होती है।